हाय फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप? मैं उम्मीद करता हूं कि आप सभी बहुत अच्छे से होंगे। आज मैं जिस प्रोडक्ट का रिव्यू करने जा रहा हूं वह बच्चों को देने वाला एक ड्रॉप है। टोसेफ ओरल ड्रॉप्स के नाम से मार्केट में उपलब्ध होता है। सिनकैम लैब के द्वारा इसे बनाया जाता है। फ्रेंड्स, रिव्यू को करूँ कंटिन्यू, इससे पहले करूँगा आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाले सारे वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आप तक आ जाएँ और आप मेरा कोई भी वीडियो को मिस ना करें। फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा देखें, अधूरी जानकारी आपके लिए हानिकारक हो सकती है। आइए देखते हैं इसके कंपोजिशन के बारे में। टोसेफ ओरल ड्रॉप्स के कंपोजिशन में सिर्फ प्रोक्सिल 50 mg की मात्रा में उपलब्ध होता है और इसका उपयोग बैक्टीरियल इन्फेक्शंस को दूर करने के लिए किया जाता है। बात करें अगर प्राइस की तो 10 ml का एक बॉटल मार्केट में 81 रुपीज़ का उपलब्ध होता है। डिफरेंट फार्मा ऐप जैसे 1 mg, नेटमेट या प्रेक्टिक द्वारा आप इस मेडिसिन को कुछ कम कीमत पर भी प्राप्त कर सकते हैं। कंपनी के द्वारा मेडिसिन के प्राइस समय समय पर रिवाइज किए जाते हैं, अतः जिस समय आप मेडिसिन परचेज कर रहे हो उस समय मेडिसिन का प्राइस अवश्य पता करें। आइए देखते हैं इसके कुछ सब्स्टिट्यूट ब्रांड्स के बारे में। तो फ्रेंड्स, इसमें सेडॉन 50 mg ड्रॉप जिसे ब्लू क्रॉस लेबोरेटरीज लिमिटेड के द्वारा बनाया जाता है। गुडसेफ DS 50 mg ओरल ड्रॉप जिसे मैनकाइंड फार्मा लिमिटेड के द्वारा बनाया जाता है और सेपोडेम ओरल ड्रॉप जिसे सन फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज लिमिटेड के द्वारा बनाया जाता है। सेम कंपोजिशन के साथ ये कुछ ऐसे ब्रांड मार्केट में उपलब्ध हैं जो टोसेफ ओरल ड्रॉप्स के न मिलने की स्थिति पर भी आप परचेस कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर इसकी कुछ प्रमुख इस्तेमाल की बात की जाए तो जैसा मैंने पहले आपको बताया, बैक्टीरिया से होने वाले सारे संक्रमण वो किसी भी ट्रैक्ट के हों, उनके इलाज के लिए इस मेडिसिन का इस्तेमाल किया जाता है। छोटे बच्चों के केस में इस मेडिसिन का इस्तेमाल करते हैं। इसके अगर कॉमन साइड इफ़ेक्ट की बात की जाए तो स्किन में रैशेस का होना, उल्टी का आना, जी मिचलाना और डायरिया का होना इसके कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट हैं। इसको इस्तेमाल करने के लिए डॉक्टर के द्वारा सुझाई गई निर्धारित खुराक और अवधि के अनुसार मेडिसिन का इस्तेमाल करना चाहिए। इस्तेमाल करने से पहले एक्सपायरी डेट को चेक कर लेना चाहिए। मीजरिंग लेवल्स की जाँच करना चाहिए। बच्चों को ड्रॉपर से ड्रॉप बाय ड्रॉप मेडिसिन को सावधानीपूर्वक देना चाहिए। भोजन को देने के बाद या दूध पिलाने के बाद बच्चों को मेडिसिन का इस्तेमाल कराना अधिक बेहतर माना गया है। देखते हैं मेडिसिन कैसे कार्य करती है। तो फ्रेंड्स, यह एक एंटीबायोटिक है। यह बैक्टीरिया की सेल मेम्ब्रेन को डिस्ट्रॉय करती है जो मानव शरीर में जीवित रहने के लिए बहुत आवश्यक होता है। इस प्रकार बैक्टीरिया किल हो जाता है और आप अपने लक्षणों में राहत महसूस करते हैं। फ्रेंड्स, आप जब मेडिसिन को लेना शुरू करते हैं तो कुछ समय बाद मेडिसिन की प्रभाव के कारण आप अपने लक्षणों में बेहतरी महसूस करते हैं, परंतु दवा की कोई भी खुराक को ड्रॉप नहीं करना चाहिए, कोई भी खुराक को नहीं छोड़ना चाहिए और इलाज का कोर्स पूरा करने के बाद ही ख़त्म करना चाहिए। इसका सेवन जल्दी बंद कर देने से संक्रमण दोबारा हो सकता है और बैक्टीरिया के रेजिस्टेंस हो जाने के कारण यह मेडिसिन दोबारा से कार्य नहीं करती है। इस मेडिसिन के लेने के बाद अगर आपको स्किन में रैशेस होती है, खुजली होती है, मुंह और चेहरे पर सूजन आती है या सांस लेने में तकलीफ होती है तो तुरंत डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए। साइड इफ़ेक्ट के तौर पर जनरली डायरिया का होना शुरू होता है, लेकिन कोर्स पूरा होने के बाद दस्त बंद हो जाते हैं। अगर कोर्स पूरा होने के बाद भी दस्त लगातार चालू रहते हैं तो डॉक्टर से आपको संपर्क करना चाहिए। इस मेडिसिन के लेने के दौरान अल्कोहल इत्यादि का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। इस मेडिसिन की अगर कोई खुराक छूट जाए तो जितना जल्दी हो सके आपको ले लेना चाहिए, परंतु अगली खुराक का समय हो गया हो तो पिछली खुराक को छोड़ देना चाहिए, यानी खुराक को डबल नहीं करना चाहिए। कुछ खास सावधानी की अगर बात की जाए तो अल्कोहल के साथ यह मेडिसिन अनसेफ है, अतः अल्कोहल के साथ इस मेडिसिन का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। प्रेगनेंसी स्टेज में और स्तनपान की अवस्था में आपको डॉक्टर से परामर्श अवश्य करना चाहिए। किडनी या लीवर का किसी भी प्रकार का अगर आपके शरीर में रोग है तो डॉक्टर से संपर्क करें, इसके बाद ही मेडिसिन का उपयोग करें। तो फ्रेंड्स, ये था एक छोटा सा रिव्यू। मैं उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। दवाओं से संबंधित सारा विवरण केवल आपकी जानकारी के लिए है। किसी भी प्रकार से यह वीडियो किसी डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन का सब्स्टिट्यूट नहीं हो सकता है, अतः सिर्फ वीडियो के आधार पर मेडिसिन का इस्तेमाल ना करें, यह हानिकारक हो सकता है।
अभी तक के लिए बस इतना ही। किसी अन्य अच्छे टॉपिक के साथ बहुत जल्दी आप तक फिर उपस्थित होता हूँ। तब तक के लिए गुड बाय। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद।